हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंशु आनंद और लेकर आया हूं एक नया वीडियो। मैं हूं अंशु आनंद और आप देख रहे हैं अंशु आनंद ब्लॉग्स। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत सारे बैकग्राउंड साउंड देने वाला हूं इस वीडियो में, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत सारे फेमस यूट्यूबर्स द्वारा उपयोग करे जाते हैं, जो आप देख सकते हैं। चाहे बीबी की वाइन्स हो, चाहे आशीष चंचलानी की वीडियोस हो, चाहे इल्विश यादव की हो, चाहे अमित बढ़ाना की, सब में ये जो टोन्स हैं बहुत ही ज़्यादा यूज किए जाते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टोन्स हैं, जिससे अगर ये आप वीडियो में यूज करेंगे अपने, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बनने वाली है आपकी वीडियो। तो आप भी यूज कर सकते हैं और मैंने तो डाउनलोड कर लिया है। तो आप लोगों को कैसे मिलेगी, तो आप लोग इस वीडियो को देखिए। और इसी वीडियो में मैंने डाल दिए हैं सारे रिंगटोन्स, जो बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट्स हैं, सारे इस वीडियो में मैंने डाल दिए हैं। खड़ा है खड़ा है खड़ा है।